अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है कि आप सब हज़रात खैर आफियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको सलामत रखे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो हम आज है बड़वाब ग्रेज में। तो अभी हम घूमने के लिए निकले इस नाले से। अब हमने सोचा कि हम ऊपर तक चढ़ेंगे, तो अब हमने इरादा किया है, तो देखते हैं कहाँ तक पहुँचते हैं। अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे ऊपर जाने की, और ऊपर जाकर भी हम आपको दिखाएंगे वहाँ से क्या नज़ारा है। अब अल्लाह तबारक व तआला सलामती के साथ हमें वहाँ पहुँचने की तौफीक अता फरमाए और हमारी हिफाजत फरमाए। अब देखते हैं ऊपर जाकर क्या होगा मंज़र, तो हम आपको ऊपर जाकर दिखाएंगे। बाकी वीडियो पूरा देखिए और आखिर तक, और साथ साथ वीडियो को शेयर भी करें और हमारी प्रोफाइल को फॉलो भी करिए इंशाअल्लाह। अभी हम चलते चलते इस वाली लोकेशन पे पहुंच गए हैं। इस पहाड़ पे चढ़ना भी कोई आसान बात नहीं है, बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। रास्ते भी नहीं है, रास्ता भी ख़राब है, और बलाओं और मुसीबतों का भी सामना करना पड़ता है। अल्लाह तबारक व तआला हम दोनों मेरे भाइयों की, ये भी मेरे साथ जो है ये हाफिज़ यासिर है जो मेरे चचेरे भाई हैं। अल्लाह तबारक व तआला हमारी बलाओं और मुसीबतों से हिफाजत फरमाए और हमारे लिए इस रास्ते को आसान बनाए। तो आप वीडियो को आखिर तक देखिए, तो इंशाअल्लाह हम ऊपर वहाँ पहाड़ी पे चढ़ने वाले हैं। तो देखते हैं, इंसान हर चीज़ को इंसान देखना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है, अल्लाह तबारक व तआला हमारी हिफाजत फरमाए। आखिरकार हम यहाँ पहुँच गए, अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें सलामती के साथ, आफ़ियत के साथ अल्लाह ने हमें इस जगह तक पहुँचाया। आप देखिए, इसका पानी जो वहाँ से आता है और नीचे यहाँ गिरता है, और फिर इसी नाले के ज़रिए से नीचे चला जाता है। हम इंशाल्लाह इससे आगे भी जाते, लेकिन अभी वक्त कम है क्योंकि हमें घर भी वापस जाना है। अगर हम इधर से चले गए ऊपर पहाड़ी की तरफ आगे, तो फिर आने में देरी हो जाएगी, इसलिए हम आज का सफ़र यहीं तक रखते हैं। तो इंशाल्लाह और कभी इससे आगे भी जाते हैं।